सोलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है समर और समर एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज इस समर एक्सपेरिमेंट चैनल पर एक ऐसी वीडियो आने वाली है जो आज तक कभी नहीं आई। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो बनाने वाले हैं हीटर। यस, बना दिया मैंने फ्रेंड्स, बना दिया। मैंने आज तक कभी नहीं बनाया, वो बनाया मैंने हीटर। तो फ्रेंड्स, चलिए मैं इसकी आपको कुछ खासियत बता देता हूँ। तो जैसा आप देख पा रहे हो दोस्तों, ये जो हीटर है, सबसे पहली बात 100% सेफ़ है। कोई भी हर किसी के लिए कोई भी इसे यूज़ कर सकता है, बहुत ईजी टू यूज़ है। और दोस्तों, सबसे अच्छी बात, ये बिजली नहीं खाता फ्रेंड्स, बिजली बचाएगा, बिजली से चलेगा ही नहीं है। तो फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी टेक्निक लगाई गई है, काफ़ी अच्छा आइडिया है मेरे दिमाग में आया तो मैं सोचा कि आपको बता दूं। तो चलो फ्रेंड्स, देखते हैं किस तरह से बनाया गया। तो चलो फ्रेंड्स, चलते हैं। समर एक्सपेरिमेंट। सो फ्रेंड्स, यहाँ मैं यूपीवीसी का पाइप यूज़ कर रहा हूँ। 10 रुपये फीट आपको मिल जाएगा। आधे इंची का पाइप यूज़ कर रहा हूँ, आप ज़्यादा ले सकते हो। ये टी है, 2 टी में यूज़ कर रहा हूँ। एक एल्बो में यूज़ कर रहा हूँ। इस एल्बो में एक तरफ टंकी लग जाएगी और एक तरफ फ्रेंड्स पाइप लग जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हो। और यहाँ फ्रेंड्स, मैं हीटर के तौर पर ग्लो प्लग यूज़ कर रहा हूँ। जो कार का पार्ट्स मिलते हैं, इंजन पार्ट्स मिलते हैं, वो आपको ईजिली मिल जाएगा। 50-60 रुपये का आता है एक प्लग, तो सस्ता भी आता है फ्रेंड्स। और पानी को बहुत अच्छे से हीट करता है ये, और बिल्कुल ऐसा नहीं खतरे वाला पता, बिल्कुल 100% सेफ रहता है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको छोटा सा एक एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। जो बैट मैंने ले लिए हैं, बैट आप कोई से ले सकते हो, 12 वोल्ट से चलते हैं ये। तो मैं आपको इस पर लगा के दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सिर्फ 4-5 सेकंड के अंदर ही इतने हीट हो जाता है ये। तो देख सकते हो, यानी कि पानी को बहुत जल्दी से हीट कर देगा। और मैं यहाँ 2 यूज़ कर रहा हूँ। अब फ्रेंड्स, मैं किस टेक्निक से यूज़ कर रहा हूँ, तो प्लीज़ वीडियो बने रहिए, आपका डेफिनेटली समझ में आ जाएगा और आप इसे यूज़ भी कर पाओगे। तो इस तरह आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने 2 टुकड़े ले लिए हैं, छोटे से पीस ले लिए पाइप के। और जो ये मैंने एक जो सॉल्यूशन होते हैं, या कहते हैं सॉल्वेंट कह सकते हैं आप इसे, चिपकाने के लिए जो पाइप को, जिससे कि लीकेज ना रहे। और मात्र 10 रुपये का है, काफ़ी सस्ता, सारा मेटेरियल है, बहुत सस्ता बन जाता है। अब मैंने फ्रेंड्स टी ले लेनी है। टी के ऊपर आपको जो भी आप पाइप लगाओगे, उस पर आपको अच्छी तरीके से सॉल्वेंट लगा लेना है, मजबूत तरीके से, और दबा के आपको लगा लेना है, जिससे कि फ्रेंड्स लीकेज ना रहे और हमारा जो पीस है वो अच्छे से चिपक जाए। तो दोनों टी पर आपको इसी तरह लगा लेना है। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं 80 mm का एक पीस ले रहा हूँ, इस तक मैं लगा दूंगा। लेकिन उससे बोला तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने एमसील यूज़ की है, 10 रुपये का आपको ईजिली मार्केट में मिल जाएगी। और मैं इसे यहाँ पर मिक्स कर लूँगा, जिससे कि फ्रेंड्स ये बाद में हार्ड हो जाए। और यहाँ पर आपको जो ग्लो प्लग है उसको ले लेना है और इस तरीके से यहाँ पर लगाना है टी में। और फ्रेंड्स, ये आपको थोड़ा सा ऊपर उठा कर रखना है, वरना ये पीवीसी पाइप को जला देगी, जिससे कि आपका पाइप फट सकता है। तो थोड़ा सा ऊपर रखा है, जिससे फ्रेंड्स की जो हीटिंग है वो पानी लेता, ऑब्जर्व करता रहे। और इस तरीके से आपको जो ये एमसील है ऐसा लगा लेना फ्रेंड, जिससे कि अच्छी तरह से ये सील हो जाए। और जब ये चले पानी, तो इसके अंदर से पानी ना निकले, अच्छी तरीके से लगा लीजिए। तो देखिए, यूँ यहाँ आपको दोनों जो टी हैं, अगर आप चाहो तो फ्रेंड ज़्यादा टी या तो 3 लगा तो जितना आप चाहो लगा सकते हो इसमें, और बहुत अच्छा काम करता है ये। तो दोनों में मैंने इस तरीके से लगा लिया है। पीवीसी पाइप तो थोड़ा सा ऊपर उठाना है और लगा देना है। अब मैं इस तरीके से जितने भी मैं टुकड़े लगाऊंगा फ्रेंड्स, ये यूपीवीसी पाइप होता है, जो लोहे काटने वाले, सरिया काटने वाली आरी होती है, बहुत ईजिली कट जाता है। और आप इसे घर के चाकू तक से भी काट सकते हो, तो बहुत ईजिली कट जाएगा आसानी से, और आप इसे यूज़ कर सकते हो लगाने के बाद। तो देखिए, इस तरीके से 100% जेन्युइन आइडिया है। और ये आपको एक तरह का सॉकेट चाहिए, इसमें एक तरफ पाइप लगेगा और दूसरी तरफ एक में नोजल लगेगा, जो कि इनलेट के लिए होगा, वाटर इनलेट के लिए। तो देखिए, इस तरीके से छोटा सा पीस ले लिया है। जितने भी दोस्तों आप पीस लगाए इसमें प्लास्टिक के, सब पे जो सॉल्वेंट जरूर लगाए, वरना लीकेज हो जाएगी। खतरा तो कुछ भी नहीं है लीकेज, क्योंकि ये तो 100% सेफ सिस्टम है जो मैं बना रहा हूँ। लेकिन फिर भी लीकेज होगी तो वहाँ पे आपको दिक्कत हो जाएगी, गीला हो जाएगा वहाँ पे। तो जितने भी फ्रेंड्स आपको पाइप फिटिंग करनी है, अच्छी तरह से लगानी है, ठोक के लगा लेनी है। तो अगर फिर भी लीकेज रह जाए बाद में, तो उसका ये सोल्यूशन है, या तो आप एमसील यूज़ कर सकते हो, जो मैंने आपको ब्लैक कलर की दिखाई है, या आप इंस्टेंट ग्लू होता है फ्रेंड, उसे भी यूज़ कर सकते हो। तो देखिए, लगभग कंप्लीट हो चुका। अब इसमें एक नोजल लगाने वाले हैं, जो कि पाइप यानी कि वाटर इनलेट के लिए होगा। ये नोजल है, मात्र 15-20 रुपये का आपको मिल जाएगा, जो पाइप फिटिंग शॉप होती है। इसके लिए दोस्तों आपको सोती हुई धागा लगाना होगा। और जो मैं सॉल्वेंट यूज़ कर रहा हूँ इसके अंदर, वो सॉल्वेंट इसमें काम नहीं करेगा, ये वाला। तो इसके लिए सॉल्वेंट फ्रेंड्स अलग आता है। फिलहाल तो मैं अभी इसे ही यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन बाद में लीकेज कर जाएगा, तो इसके लिए अलग से सॉल्वेंट आता है ब्लैक कलर का, आप इसे यूज़ कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, इस पर टंकी पे भी यूज़ कर लेते हैं, जल्दी से इसे लगा देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, लगभग हमारा 50% वर्क कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों आते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर। तो यहाँ मैंने एक MDF बोर्ड ले लिया, 3.175 mm का, काफ़ी सस्ता मिल जाता है। और डायमेंशन में इसकी दिखा दी है, ये आपको फर्नीचर शॉप पे मिल जाएगा। 130x77 mm और 130x25 mm का फ्रेंड्स मैंने इसकी कुछ डायमेंशन लिए। कोई स्टैंडर्ड डायमेंशन नहीं है, आप अपने हिसाब से कोई भी डायमेंशन ले सकते हो। तो यहाँ मैं एक DC सॉकेट यूज़ करने वाला हूँ, जो कि पावर इनपुट देगा इसे। तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं इसे। यहाँ पर मैंने इसे फिट कर दिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट हो चुका। अब देख सकते हो फ्रेंड्स, हमारा जो बॉक्स है वो रेडी हो चुका है। तो आगे बढ़ते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये ऊपर का पूरा कंप्लीट हमारा ये अब पैक हो चुका है। यहाँ मैं एक बैंड से यूज़ करने वाला हूँ। दोस्तों, जितनी भी चीज़ मैं यूज़ कर रहा हूँ इस वीडियो में,
उन सब का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हो। तो यहाँ मैं एक एलईडी यूज़ कर रहा हूँ और एक 1K का रेजिस्टेंस यूज़ कर रहा हूँ क्वार्टर वाट में, क्योंकि यहाँ पे 12 वोल्ट से एलईडी को चलाऊंगा जिससे कि एलईडी फ्यूज ना हो, इसलिए मैं यहाँ पर एक रेजिस्टेंस का यूज़ कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स आपको ये एलईडी पर जो पॉजिटिव लैग होगी बड़ी वाली, उस पर आपको रेजिस्टेंस एक यानी कि सोल्डिंग कर देना है और बैंड स्विच के यहाँ पे लगा देना है जो कि स्टार्टिंग में है। सो फ्रेंड्स हीटर का झटका तो खैर लैपटॉप की बैटरी उठा सकती है, तो ये काफ़ी हैवी होती है। ये इसका नेगेटिव है, पॉजिटिव और ये नेगेटिव। चलिए मैं आपको कनेक्शन बता देता हूँ जो कि काफ़ी ईजी है। तो मैंने सीरीज में यूज़ किया है फ्रेंड्स। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव और नेगेटिव आपस में कनेक्ट कर दिए हैं। अब मैंने पलटता हूँ तो इनके नेगेटिव और पॉजिटिव मैंने आपस में कनेक्ट कर दिए हैं। अब ये पॉजिटिव निकला फ्रेंड्स और ये नेगेटिव निकला। तो यहाँ से 12 वोल्ट होकर कि सीरीज में हो चुके हैं। 3.7 के अप्रोक्स में वोल्टेज आउटपुट होते हैं, तो ये लगभग फ्रेंड्स 11.5 पौने 12 वोल्ट के अप्रोक्स ही निकलेंगे। तो ये हमारा वर्क कर देंगे, क्योंकि काफ़ी हाई एमएच की बैटरी होती है, एम्पीयर की बैटरी होती हैं, तो ये हमारे आसानी से हीटर को वर्क कर देंगी। तो इस तरह से आप देख सकते हो मैंने कनेक्शन कर दिए हैं। ऊपर की जो टिप है इसकी ये पॉजिटिव मानते हैं, लेकिन फ्रेंड्स क्योंकि नाइक्रो वायर होता है उसमें नेगेटिव पॉजिटिव नहीं होता। यहाँ मैं फाइबर स्टील यूज़ कर रहा हूँ। इसका बेनिफिट्स ये है क्योंकि अगर मैं पीवीसी वाला यहाँ पर वायर यूज़ करता तो वो मेल्ट हो सकता था, पिघल सकता था, लेकिन ये फाइबर स्टील होगी फ्रेंड्स, ये अगर हीट हो जाएगा तो ये यहाँ से जलेगी नहीं, ख़राब नहीं होगी। तो इस तरह से मैंने अच्छी तरीके से आपको जॉइंटों को टाइट कर लेना है। जो मैंने हल्का सा जो ये फाइल होती है, रेती कहते हैं, यहाँ से रब कर लिया है, घिस लिया है, जिससे कि फ्रेंड यहाँ पर मैं सोल्डिंग कर सकूँ। जी हाँ, जो अर्थिंग के लिए दोस्तों मैं यूज़ करने वाला हूँ इसमें जो कि नेगेटिव वायर होगा, उसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पर अच्छी तरीके से पहले मैंने टाइट कर लिया है, उसके बाद मैं इस पर सोल्डिंग में कर दूँगा। तो सोल्डिंग करना काफ़ी ईजी, आप कर सकते हो। और यहाँ पर सोल्डर पे नहीं चलेगा क्योंकि पूरी बॉडी है ये, तो दिक्कत होगी, सोल्डिंग ठंडा हो जाएगा। लेकिन फिर भी फ्रेंड्स जितना हो आप कर सकते हो, और बाद में दूसरे पे भी आपको इसी तरीके से लगा लेना है। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी चीज़ है और काफ़ी मज़ा आता है ऐसी चीज़ बनाने में, आप घर पर बना सकते हो। ये MCL है और MCL को आपको जैसे मैंने पहले बताया था, आपको इसे अब बंद कर देना है, क्योंकि ऑक्सीडाइज हो जाता है नाइक्रो वायर पर लगकर। कुछ भी मतलब अगर आप इसे लगा दो इस तरीके से ऑक्सीडाइज हो जाएगा। ऊपर से फ्रेंड्स ये यानी कि लूज़ ना हुआ है, तो हमने अच्छे तरह से यहाँ फिक्स कर यानी कि जो MCL है वो लगा दी है, जिससे कि फ्रेंड्स अभी फिक्स हो चुका है, आसानी से नहीं लेगा। अब बक्सा आप देख सकते हैं मैं इसके ऊपर यूज़ कर रहा हूँ। जो नीचे फ्रेंड्स खाली जगह यहाँ मैंने MCL लगा दी है, क्योंकि यहाँ पे इंस्टेंट ग्लू नहीं लगती है, लेकिन जो खाली जगह है आप देख सकते हो बिल्कुल मिली हुई है। तो यहाँ पर मैं ये इंस्टेंट ग्लू आप यूज़ कर सकते हो, क्योंकि जो खुली जगह वहाँ तो आपने MCL यूज़ कर ली है, MC आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स जो बिल्कुल मिली हुई है वहाँ पे आप जो इंस्टेंट ग्लू होता है वो यूज़ कर सकते हो, या जो भी आपके पास अवेलेबल हो। अगर आपको इंस्टेंट ग्लू यूज़ नहीं करनी है तो आप इस बॉक्स को साइड में रख सकते हो, बिल्कुल दीवार पर लगा सकते हो। और फ्रेंड्स अगर आपके पास लैपटॉप की बैटरी नहीं है तो आप जो बड़ी बैटरी होती है, मारुति की बैटरी, बार कोई बैटरी इसमें यूज़ कर सकते हो, बहुत अच्छे से वर्क करेगी। अब जो पॉजिटिव नेगेटिव वायर है सॉरी, तो फ्रेंड्स वो मैंने बीच में यानी कि बॉक्स के मिड में होल कर लिया एक छोटा सा, उसमें मैंने ले लिया है। अब ये आप देख सकते हो ये नेगेटिव पॉइंट है इसका और ये पॉजिटिव पॉइंट है इसका। तो दोस्तों नेगेटिव यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव, तो यहाँ मैं दोनों नेगेटिव और नेगेटिव इन दोनों को यहाँ पर मैं एक साथ मिला लूँगा और यहाँ पर मैं एक होल कर लूँगा पॉजिटिव वायर के लिए। यहाँ पर फ्रेंड्स पॉजिटिव वायर इसको इनलेट यानी कि इन कर दूँगा। तो काफ़ी सिंपल कनेक्शन है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि दोस्तों आपको लगे कि सिंपल कनेक्शन बहुत हार्ड है। अभी आप प्रैक्टिकली दे लीजिए और मैं आपको समझा दूंगा अच्छी तरीके से। एंड हीटर का वायर हम सीधा बैंड स्विच में कनेक्ट कर देंगे। तो काफ़ी इजी कनेक्शन है, आप देखते रहिए वीडियो में, अब बने रहिए। तो ये एक्स्ट्रा वायर जो मैं यहाँ से कट कर दूंगा। तो फ्रेंड्स अब आते हैं दूसरे अपने इस पे मैं पॉजिटिव के लिए कनेक्शन दे रहा हूँ। अब आते हैं अपने नेगेटिव कनेक्शन पे। तो आप देख सकते हो बैटरी के दोनों नेगेटिव है ये, और ये भी वायर नेगेटिव जो हमने जो हीटर में से निकाला था। तो इस वायर को दोनों पे मैं कनेक्ट कर दूंगा। तो देखिए मैंने कनेक्ट कर दिया है। अब इस वायर को फ्रेंड जो हमने सॉकेट लगा था इनपुट के लिए इस वाले पे, यहाँ पे मैं नेगेटिव वायर कनेक्ट कर देना। ये नेगेटिव है दोस्तों, और ये दूसरा आप देख सकते हो ये वाला पॉजिटिव है इसका, जो कि सॉकेट है। तो सॉकेट के नेगेटिव साइड पे हमने ये लगा दिया, जिससे कि फ्रेंड इनपुट होते समय हमारी बैटरी रिचार्ज हो जाए। यहाँ पे मैं IN 4007 डायोड यूज़ कर रहा हूँ, 50 पैसे का मिल जाता है और इलेक्ट्रॉनिक कम पे 100 पैसे मिल जाएगा। तो ध्यान है फ्रेंड, जो ब्लैक कलर का पार्ट है डायोड का, उसको ही आप उस तरफ से आपको ये कनेक्ट करना है, वरना पावर नहीं जाएगी, चार्ज नहीं होगा पाएगा ये। और मैं आपको एक बात बता दूँ, LED फ्रेंड्स आप चाहे तो ऐसे भी लगा सकते हो, लेकिन आपको रेड LED आपको अगर चार्जिंग होते समय चलानी है तो उसके लिए मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको एक वायर जो LED की यानी कि नेगेटिव तो सबका सेम होता है, जो ग्राउंड होता है वह सबका सेम होता है। तो उसको फ्रेंड्स आपको सीधा जो बैटरी का नेगेटिव आपको वहाँ पर कनेक्शन दे देना है, सिंपल तरीके से, कुछ ज़्यादा आपको नहीं करना। और अब आते हैं फ्रेंड जो दूसरा तरीका, जो LED का दूसरा पॉइंट है, यानी कि तो यहाँ से हमने ले लिया रेजिस्टेंस का, तो कट कर लिया था, तो वहाँ से एक हमने वायर ले लिया, उसको लगाना फ्रेंड्स जो यानी कि ब्लैक कलर का पार्ट है डायोड का उस साइड पर। अब इससे क्या होगा दोस्तों, जो बैटरी की पावर है वो सीधा वापस LED में नहीं जाएगी। जी हाँ, तो रिचार्ज होगा तो फ्रेंड तभी LED चलेगी। अब फ्रेंड्स यहाँ मैंने जो डायोड का है यहाँ से मैंने पॉजिटिव यानी कि पॉजिटिव चार्ज ले लिया है,
तो आप देख सकते हो यहाँ मैंने पॉजिटिव में कनेक्ट कर दिया है। अब दोस्तों अपनी बैटरी पर आते हैं। इसका पॉजिटिव चार्ज है जो कि हम आउटपुट लेंगे इससे हम, और ये भी इसका पॉजिटिव चार्ज है। तो पॉजिटिव फ्रेंड्स हम कनेक्शन दे देते हैं दोनों पे। दोनों बैटरी 12 वोल्ट पे हैं, यानी कि 12 वोल्ट 3 बैटरी और 12 वोल्ट 3 बैटरी। तो फ्रेंड्स इनके एम्पेयर तो सेम रहेंगे, लेकिन इसके वोल्टेज बढ़ा दिए हमने। तो आप देख सकते हो इस तरीके से एक बैटरी 26 mAh के अप्रोक्स है, तो दोनों बैटरी पैक्स मिलाकर 3 वोल्टेज बढ़ जाते हैं, लेकिन एम्पेयर सेम रहते हैं। तो दोस्तों 26 दूनी 52 की इनकी 5200 mAh की बैटरी बन चुकी है। यहाँ पर मैं जो ग्रीन LED फ्रेंड्स वो भी यूज़ कर रहा हूँ। एक मैंने 1K रजिस्टर ऑलरेडी जोड़ दिया था। मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ फ्रेंड, जब भी हीटर के अंदर पावर जाएगी तो आपकी जो ग्रीन कलर की LED है वो ब्राइट हो जाएगी। और जो रेड LED लगाई है फ्रेंड्स, तो इसलिए लगाई जिससे कि आपकी जब रिचार्ज हो तब ये चले। तो आप देख सकते हो, यानी कि जो हीटर में आपको कनेक्शन वहीं देने हैं जहाँ पे हीटर को कनेक्शन जाने हैं, LED के भी कनेक्शन आपको वहीं दे देने हैं, जिससे कि हीटर के अंदर पावर जाए तो LED के अंदर पावर आ जाए और आपकी बैटरी यानी कि जो LED है वो ब्राइट हो जाए। तो चले फ्रेंड इसको पैक कर लेते हैं। दोस्तों कनेक्शन आपके समझ में आए तो ठीक है, नहीं समझ में आए तो आप मुझे नीचे कमेंट से कमेंट कर सकते हो अगर आप समझ में ना आए, या एक बार आप मेरा डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो इस वीडियो का, आपको उसमें लिंक दे दूंगा मैं डायग्राम का, तो आप वहाँ जाकर इस डायग्राम डाउनलोड कर लीजिएगा। तो देखिए यानी कि LED को आप कहीं पे लगा सकते हो, जो नहीं है तो फ्रेंड्स ओनली इंडिकेट करने के लिए है। तो मैंने LED नीचे या ऊपर लगा दी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये सिर्फ इंडिकेट करने के लिए है। आप चाहे तो किस तरीके से लगा सकते हो। तो इसे फ्रेंड जल्दी से मैंने पैक कर दिया है, और इस तरीके से फ्रेंड्स ये कुछ बना। तो काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ है, इतना बड़ा नहीं बना। आप इसे ईजी यानी कि किचन में, ऑफिस में, रसोई में, यानी कि बाथरूम कहीं भी ले जा सकते हो, और कहीं भी आसानी से सेटल हो जाएगा, फिटिंग हो जाएगी इसकी, और अच्छे से वर्क भी करेगा फ्रेंड, 100% सेफ है। तो देखिए स्विच ऑन करती है, यानी कि ग्रीन कलर LED ऑन हो गई है, और रेड जब होगी फ्रेंड जब आप इसे रिचार्ज करोगे। तो चलिए इसकी टेस्टिंग देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने अपनी वॉल पे यानी कि दीवार पे लगा दिया, इसे फिट कर दिया। काफ़ी इजी फिट हो जाता है और काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज लगता है, छोटा सा। और जैसे ही दोस्तों मैं इसका स्विच ऑन करूँगा ऊपर को, तो देखिए LED जो हमारी ब्राइट हो जाएगी। तो इसकी इंडिकेटर फ्रेंड्स हमारा ऑन हो चुका है, तो अभी ऑन है। और जैसे मैं इसका दोस्तों एक बात बता दूं, अगर पानी आपको इसको ज़्यादा यानी कि पानी ज़्यादा प्रेशर खोलोगे, टंकी ज़्यादा खोलोगे, तो पानी इसका कम ठंडा आएगा, कम गर्म आएगा। लेकिन जैसे फ्रेंड्स अगर पानी कम रखोगे तो पानी बहुत अच्छा हीट होता है, काफ़ी अच्छा, यानी कि आप इसे नहा भी लोगे, मुँह धो लोगे, हाथ धो, जैसे गैस की जरूरत है इस तरीके से यूज़ करोगे आप इसे। और मैं तो आपसे एक बात कहूँगा फ्रेंड्स, ये एक तरह का मैं यानी कि प्रोजेक्ट बनाया है। आप अगर इसे बड़े लेवल बनाना चाहते हैं तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि आप इसमें बड़ी बैटरी यूज़ कीजिए। तो यहाँ फ्रेंड्स मैं 1 वाट का सोलर पैनल यूज़ कर रहा हूँ। तो आपको बिजली चार्ज करने की जरूरत नहीं है। मैं इसमें जैसे लगाऊंगा दोस्तों, तो ये ऑटोमेटिक जो रेड लाइट है वो आपको ब्राइट कर देगी। देखिए इस तरीके से, तो ये ब्राइट हो चुकी है, यानी कि हमारे इस टाइम रिचार्ज पे चल रहा है। तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी चीज़ है। जहाँ अगर आप गाँव में रहते हो, लाइट आपके यहाँ नहीं आती, प्रॉब्लम करती है, या लाइट बिल्कुल भी नहीं है, तो वहाँ सोलर पैनल से ज़्यादा इफेक्ट कोई चीज़ नहीं है, और ये फ्री का भी है। तो एक बार तो इन्वेस्टमेंट है फ्रेंड्स, लेकिन बाद में अच्छे से वर्क करेगा। तो आप देख सकते हैं धूप में लगा, अगर धूप में ना भी होगी तो 0.5% काम करता है, धूप होगी तो अच्छे से वर्क काम करेगा ही। तो आप देख सकते हो अभी रिचार्ज भी हो रहा है। अब मैं इसे चलाऊंगा चटकनी से, यानी कि जो स्विच मैंने ऑन कर दिया है। तो आप इसे रिचार्ज भी कर सकते हो 100%, यानी कि आप इसे रिचार्ज पे लगा दीजिए, चार्ज होता रहेगा। और तब भी आप इसको यूज़ करना हो, मतलब तभी आपको इसे गर्म पानी हॉट वाटर से लेना हो, तो आप स्विच ऑन कीजिए, 2 4 5 सेकंड रुकिए, और उसके बाद आपको ये अच्छे से पानी दे देगा, काफ़ी अच्छा पानी देता है। और अगर आप इससे अच्छे से आउटपुट लेना चाहते हैं फ्रेंड, तो मैं आपसे ये कहूँगा इसमें अच्छी बैटरी लगाइए, काफ़ी हाई एम्पेयर की बैटरी लगाइए, और बहुत अच्छे से आपका वाटर हीट रहेगा। सबसे अच्छी बात फ्रेंड्स, ये बिल्कुल 100% सेफ़ है। तो अगर गांव में रहते हैं या कहीं भी आप ऐसे रहते हैं, पानी की प्रॉब्लम यानी बिजली की प्रॉब्लम, तो आप ऐसे कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स लाइव दिखा देता हूँ। ये मैंने टंकी में से नॉर्मल वाटर लिया है, अभी 20.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है नॉर्मल। तो मैंने पानी में इसका जो सेंसर डिप कर दिया है, तो आप देख सकते हो इसका टेम्परेचर काफ़ी गिर जाएगा है। तो अभी आप देख सकते हो काफ़ी और गिर जाएगा, तो लगभग 70 के अप्रोक्स का वोल्ट, यानी कि वो नीचे है वैसे तो, लेकिन आप फ्रेंड्स काफ़ी लंबी वीडियो जाएगी और मैं आपको पूरे तरीके से दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको सीधा दिखाता हूँ लाइव, अगर मैं टंकी में से पानी निकालता हूँ तो उसका कितना टेम्परेचर रहेगा। आपने भी देखा टेम्परेचर काफ़ी कम है, मैंने कोई भी एडिटिंग नहीं की वीडियो में। और दोस्तों आप अच्छी तरह जानते हैं मैं कोई भी फेक वीडियो नहीं बनाता। तो इस तरह आप देख सकते हो, पानी डालते इसका 29.4% इसका टेम्परेचर बढ़ गया है, और 36 हो गया। तो फ्रेंड्स अगर आप रुकोगे तो काफ़ी अच्छा टेम्परेचर होगा, लेकिन वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो आप बनाइए, काफ़ी अच्छी बात है, मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको इससे अच्छे से वर्क लेना है तो इसमें आप बैटरी लगाइए फ्रेंड्स, और ग्लो प्लग को चाहते हो तो आप 1 या 2 लगा सकते हो, और इस तरीके से आप काफ़ी पैसे बचा सकते हो। 1 टाइम इन्वेस्टमेंट है और लॉन्ग टर्म के लिए चलेगा। तो फ्रेंड्स अपना फीडबैक जोड़ दीजिए। सो फ्रेंड्स ये वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो लाइक कर दीजिए और फैला दीजिए। रायते की तरह अमित बढ़ाना राउंड वाला बेबी कॉइंस के 5 वीडियो पहुंचने चाहिए, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ना जाने कौन सी वीडियो फ्रेंड्स आपके काम किया जाए। तो मिलते हैं जल्दी, आप जुड़िए तब तक समर एक्सपेरिमेंट के साथ। थैंक यू सो मच मेरा वक्त देने के लिए, बाय बाय। सॉरी फ्रेंड ज़्यादा फास्ट हो गया, सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। बाय बाय, थैंक यू सो मच मेरा वक्त देने के लिए।